Assalamu alaikum class. Today in this lecture we will discuss and learn about barbels and also about the types of barbels and the fish species having barbels, and in the last we will discuss about the functions of barbels in various kinds of fishes. Now if we talk about the definition of barbel, a barbel is a cylinder whisker like sensory organ near the mouth in fish. And now we will discuss about whisker. What is whisker? A whisker is a long projecting hair or bristle growing from the face or snout of many mammals, like cat have whisker like sensory organs near her mouth. And barbel can also be defined in another way, that it is a long feelers around the mouth in certain types of fish. That is, they are the long sensory organs near the mouth in certain types of fish, and they have different types in different types of species. Now we will discuss about the names of some fish species which have barbels. ये एक considerable और well known fact है कि तमाम fish की species के अंदर barbels नहीं पाए जाते हैं, बल्कि कुछ limited fish की species हैं which have barbels. And the fish that have barbels include the catfish, the carp, goldfish, hagfish, sturgeon, zebra fish, black dragon fish, and some species of sharks such as the saw shark. अब sharks की भी कुछ species पाई जाती हैं जिनके अंदर जो है वो ये जो हैं barbels पाए जाते हैं. उसकी example क्या है? Saw shark. Catfish, carp, and other whiskered fish like goldfish drag their barbels along the bottom to find food. अब जो कैटफिश हैं या कार्प्स हैं, कॉमन कार्प्स वगैरह हैं, और कुछ विस्कर्ड फिश यानी जिनके अंदर माउथ के साथ गुलमच्छे जो हैं वो लगे होते हैं, जैसे गोट फिश है, वो अपने बारबल्स को बॉटम के साथ साथ ड्रैग करती, जिससे अपनी फूड को वो लोकेट करती है. बिकॉज देयर बारबल्स हैव टेस्ट बर्ड्स, जिससे वो अपने यानी सेंसरी ऑर्गन्स हैं ना बारबल्स, तो उससे वो अपनी फूड को क्या करती हैं, फिशेज लोकेट करती हैं किसी भी हैबिटेट के अंदर जहाँ पर वो रहती हैं. बुल हेड कैट फिश हैव ओवर अ मिलियन ऑफ टेस्ट बर्ड्स all over the body but mostly on the barbels. यानी जो bull head catfish है, इसके body के ऊपर बेशुमार जो हैं यानी लाखों की तादाद में जो हैं taste buds पाए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसके barbels के ऊपर taste buds पाए जाते हैं. Now we are going to discuss about the barbels of channel catfish. The channel catfish have nasal barbels which are unpigmented to lightly speckled. Speckled meaning that they are covered or marked with large number of small spots or patches of color, and these color arises from the melanophores, and they become darker with the passage of time. As the fish grows older, these barbels becomes more darker. But barbels on their lower jaw are unpigmented in small fish and dusky in larger fish. यानी जो लोअर जा वाले जो बारबल्स होंगे वो अनपिगमेंटेड होंगे स्मॉल फिश के अंदर, और जब फिश जो है वो ग्रो कर जाएगी, एजड हो जाएगी, तो उसके अंदर क्या हो जाएगा, उनका कलर डस्की कलर हो जाएगा. इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ चैनल कैट फिश. द चैनल कैट फिश इज अ नॉर्थ अमेरिकन मोस्ट अबंडेंट कैट फिश स्पीशीज, एंड इट इज़ द ऑफिशियल फिश ऑफ कंसास, मिसूरी, लोवा, Nebraska and Tennessee, and is informally referred to as a channel cat. In United States, they are the most fished cat fish species, with around 8 million anglers targeting them per year. The popularity of channel catfish for food has contributed to the rapid expansion of aquaculture of this species in the United States. यानी channel catfish जो है North America की बहुत ही ज़्यादा पाई जाने वाली species है, और जो है इसको चैनल कैटफिश इनफॉर्मली कहा जाता है, और तकरीबन 80 लाख के करीब लोग जो हैं इसको शिकार वहाँ पे करते हैं और खाते हैं, और इसने जो है वहाँ के एक्वा कल्चर जो है अमेरिका का, उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इसका इस फिश का है. द मोस्ट इम्पोर्टेंट करैक्टर ऑफ चैनल कैटफिश इज़ दैट द चैनल कैटफिश हैज़ टेस्ट बर्ड्स डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द सर्फेस ऑफ इट्स एंटायर बॉडी. यानी इसकी पूरी बॉडी के ऊपर क्या है, टेस्ट बर्ड्स पाए जाते हैं. These taste buds are specially concentrated on the fish for pair of barbels. अब ये जो channel catfish है,
इसको आप देख सकते हैं, इसके माउथ की तरफ जो है फोर पेयर ऑफ बार्बल्स हैं प्रेजेंट है, यानी टोटल इसके एट बार्बल्स होते हैं विच आर सराउंडिंग द माउथ एंड देयर आर अबाउट 25 बर्ड्स पर स्क्वेयर मिलीमीटर। अब इसकी स्किन की पर स्क्वेयर मिलीमीटर जो है, यानी इसके जो ये विस्कर्स हैं या जो इसके बार्बल्स हैं, इसके पर स्क्वेयर मिलीमीटर पे 25 बर्ड्स ऑलमोस्ट पाए जाते हैं। दैट्स वाई दिस कॉम्बिनेशन ऑफ एक्सेप्शनल सेंसेस ऑफ टेस्ट एंड स्मेल अलाउज द चैनल कैटफिश टू फाइंड फूड इवन इन डार्क स्टेंड और मडी वाटर्स विद रिलेटिवली ईजीनेस। In this slide, you can see the image of a mullet fish, and it possesses two long barbels that are attached at the chin, which help the fish to hunt food. यानी हम कह सकते हैं कि मुलट ऐसी फिश है जिसके पास चिन बार्बल्स होते हैं, जिससे ये क्या करती है, अपनी शिकार की तलाश करती है। और यहाँ तक साइंटिस्ट कहते हैं कि इट रिलाई एक्सक्लूसिवली ऑन इट्स चिन बार्बल्स फॉर फीडिंग, यानी फीडिंग के लिए ही अपने चिन बार्बल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती है। द मुलर्स बिलोंग टू द फैमिली मुगिलिडी ऑफ रे फिंड फिश विच आर फाउंड वर्ल्ड वाइड इन कोस्टल टेम्परेट एंड ट्रॉपिकल वाटर्स एंड सम स्पीशीज इन फ्रेश वाटर। मुलर्स हैव सर्व्ड एज एन इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ फूड इन मेडिटेरेनियन यूरोप सिंस रोमन टाइम्स। दिस फैमिली इंक्लूड्स अबाउट 78 स्पीशीज इन 20 जेनरा। In this slide, you are watching the image of saw sharks. A saw shark is a member of shark order Plesiosauriformes, and it is bearing a unique long saw-like rostrum, snout, or bill, which is edged with a sharp teeth. And these teeth are used to slash and disable their prey. There are 8 species of saw sharks. Saw sharks are found in many areas around the world. But most commonly in waters from the Indian Ocean to Southern Pacific Ocean. They are normally found at depths around 40 to 100 meter, but can be found much lower in tropical regions. अब इस स्लाइड के अंदर आप सा शार्क्स के ये बार्बल्स को देख सकते हैं कि इसके अंदर बार्बल्स पाए जाते हैं जिसकी मदद से ये क्या करती है, अपनी खुराक को लोकेट कर रही होती है। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ कॉड फिश which has upper jaw extends over the lower jaw and has a well developed chin barbel. अब ये देखें इसके यहाँ पे चिन के ऊपर एक बार्बल पाया जाता है जो चिन बार्बल कहलाता है। एंड द टू मोस्ट कॉमन स्पीशीज ऑफ कॉड आर एटलांटिक कॉड विच लिव्स इन द कोल्डर वाटर्स एंड डीपर सी रीजन्स थ्रू आउट द नॉर्थ एटलांटिक एंड पैसिफिक कॉड विच इज़ फाउंड इन बोथ ईस्टर्न एंड वेस्टर्न रीजन ऑफ द नॉर्दर्न पैसिफिक। Now we will talk about the oriental weather fish, pond loach. The body of Miss Gurnus anguilli caudatus is mottled with darker greenish grey to dark brown coloured markings. यानी ये जो fish है oriental weather fish या pond loach, इसकी body जो है उसके अंदर darker greenish grey to dark brown colour की markings होती हैं जिससे इसकी पहचान की जा सकती है against a yellow brown to brown background. This species is recognized by its cylindrical body, 5 pairs of barbels around its mouth and its single short based dorsal fin. अब इसके माउथ के इर्द गिर्द 5 pairs of barbels present होते हैं। In general, the species is long, having a ventrally located mouth with 10 rostral barbels, 4 of which are receded. अब इसमें 10 पाए जाते हैं जिनमें से 4 रिसीड कर जाते हैं। अब स्टूडेंट्स आप इस स्लाइड के अंदर ओरिएंटल वीदर फिश को देख सकते हैं, ये इसके बार्बल्स माउथ के इर्द गिर्द आपको नज़र आ रहे हैं विच आर द लॉन्ग विस्कर लाइक सेंसरी ऑर्गन्स, ठीक है ना। तो ये बार्बल्स हैं जिसकी मदद से फिश जो है वो लोकेट करती है अपनी फूड को भी। और आप इसमें देख सकते हैं देयर माउथ इज सराउंडेड बाई 3 सेट्स ऑफ बार्बल्स, इसमें यानी टोटल ये 6 बार्बल्स नज़र आ रहे हैं। जैसे आपको लास्ट स्लाइड में बताया है कि इसमें से 10 बार्बल्स इसके बनते हैं लेकिन उनमें से 4 क्या कर जाते हैं, रिसीड कर जाते हैं, यानी 4 उसमें से डीजनरेट हो जाते हैं, वो नहीं रहते हैं। तो इसलिए इट हैव 6 बार्बल्स, यानी 3 पेयर्स ऑफ बार्बल्स। तो ये फिश जो है तकरीबन 12 इंचज़ तक ग्रो कर सकती है एंड इट इज़ बॉटम डिवेलिंग स्केवेंजर्स एंड इट फीड्स मेनली ऑन ऑर्गेनिक मटीरियल सच एज एल्जी। तो यानी अपने बार्बल्स की मदद से ये लोकेट कर रही होती है। पॉन्ड लोचीज आर ओमनीवोरस एंड मे आल्सो फीड ऑन ट्यूबीफेक्स वर्म्स एंड अदर स्मॉल एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स।
and it by producing a layer of mucus which keeps them damp, and they can survive short periods of desiccation also. They are very hardy fish that can live in poor quality water. अब आप इस स्लाइड के अंदर गोरामी फिश को देख सकते हैं, जिसके अंदर ये लॉन्ग फीलर्स आपको नज़र आ रहे हैं, जिससे ये क्या करती है एक्वेरियम के अंदर पेल्विक फीलर्स को, यानी ये पेल्विक फिन्स के सेंसिटिव फीलर्स होते हैं, जिससे ये अपने पोटेंशियल मेट्स को भी लोकेट कर सकती है, फूड को भी लोकेट कर सकती है, और ये क्लाउडी मडी वाटर के अंदर आसानी से मूव कर सकती है। तो ये इसके लॉन्ग फीलर्स हैं, यानी ये मॉडिफाइड पेल्विक फिन्स भी इनको कहा जाता है, दे हैव सेंसिटिव पेल्विक फिन्स एज फीलर्स। नाउ इन दिस स्लाइड यू आर वॉचिंग द एशियन एरोवाना और ड्रैगन फिश, विच इज़ ऑल्सो कंसिडर्ड एज द वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव एक्वेरियम फिश। इसको बहुत दुनिया की महंगी मछली के तौर पर तसव्वुर किया जाता है। इट इज़ अ ट्रॉपिकल फ्रेश वाटर फिश फ्राम साउथ ईस्ट एशिया दैट ग्रोज 3 feet लॉन्ग इन द वाइल्ड, दैट्स रफली द साइज ऑफ अ स्नो शू। It is a fierce predator dating back to the age of dinosaurs. It has large metallic scales like coins and it has whiskers extending from its chin. अब आप इसकी चिन से विस्कर लाइक स्ट्रक्चर्स, यानी यहाँ पे जो बार्बल्स हैं, आप इसकी चिन बार्बल्स को देख सकते हैं जो नज़र आ रहे हैं आपको। एंड इट अंडूलेट्स लाइक द पेपर ड्रैगन्स यू सी इन अ चाइनीज न्यू ईयर परेड। तो ये इस तरह की फिश नज़र आ रही होती है, और कुछ लोगों का ख्याल है कि जो इसे स्पॉनिंग इसकी करते हैं, उनका बिलीव है कि ये गुड लक लाती है और प्रॉस्पेरिटी लाती है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा महंगी फिश तसव्वुर की जाती है और बहुत महंगे दामों ये फरोख्त की जाती है। लेकिन इस टॉपिक में आप इसके बार्बल्स को यहाँ पे ये देख सकते हैं, जो इसके चिन बार्बल्स हैं, जो काफ़ी लॉन्ग बार्बल्स इसके नज़र आ रहे हैं। इन दिस स्लाइड यू आर वॉचिंग द एटलांटिक हैग फिश और मैगज़ीन ग्लूटिनोज़ा, और ये मैगज़ीन ग्लूटिनोज़ा जो है, इसके अंदर अगर आप इसके माउथ के पास देखें तो इट इज़ सराउंडेड बाय 6 barbels। इसके माउथ के अंदर ये 6 barbels हैं जो कि सराउंड करते हैं। द एटलांटिक हैग फिश में ग्रो अप टू 2.5 feet लॉन्ग एंड इट हैज़ नो आइज एंड नो जास। देखिए अब इसकी आँखें भी नहीं हैं, इसके जबड़े भी नहीं हैं। इट इज़ स्टार शेप्ड माउथ इज सराउंडेड बाय 6 barbels। देर इज़ अ सिंगल गिल स्लिट ऑन ईच साइड ऑफ द ईल लाइक बॉडी एंड इट हैज़ अ टोटल ऑफ 88 to 102 pores फ्राम विच इट कैन एग्जीक्यूट अ स्लाइमी म्यूकस। यानी इसकी स्किन पे आपको यहाँ पे छोटे छोटे ये पोर्स नज़र आ रहे हैं, जो तकरीबन 88 से लेके 102 तक हो सकते हैं, जहाँ से ये स्लाइमी म्यूकस को सिक्रीट करती रहती है। एंड इट हैज़ अ वेरी फ्लैक्सीबल बॉडी विच अलाउ इट टू मैनिपुलेट इट सेल्फ इन टू नॉट्स। अब ये नॉट की शक्ल भी इख्तियार कर सकती है, और ये नॉट्स की वजह से ही है, और म्यूकस की वजह से ही अपने जो प्रे है, यानी इसका जो प्रीडेटर है उससे ये क्या कर सकती है, एस्केप कर सकती है। यानी इसकी ये बहुत बड़ी जो है, इसका एक ये जो है एडवांटेज इसे, कि स्लाइमी होने की वजह से, म्यूकस होने की वजह से ये अपने प्रे से एस्केप कर जाती है, और अपनी फूड को ये लोकेट किसकी मदद से करेगी, विद दी हेल्प ऑफ दीज 6 barbels। यानी ये जो 6 barbels हैं इसके माउथ के इर्द गिर्द, क्योंकि इसकी आँखें तो हैं नहीं हैं, जबड़े भी इसके नहीं हैं, तो ये अपने बार्बल्स की मदद से अपनी खुराक को लोकेट कर रही होती है। इस स्लाइड के अंदर आप स्टर्जन फिश को देख रहे हैं, और इनके अंदर भी 4 barbels पाए जाते हैं, और इनके बार्बल्स जो होते हैं ये वाइड टूथलेस माउथ्स के अंदर पाए जाते हैं। इनका मुंह बहुत चौड़ा होता है, उसके मुँह के अंदर इनके दांत नहीं होते हैं, और ये यहाँ पर इनके नीचे की तरफ आपको 4 barbels नज़र आ रहे हैं, जो कि प्रेजेंट होते हैं इस फिश के अंदर। एंड इट रिटेन द प्रिमिटिव कैरेक्टर्स। और स्टर्जन जो है ये कॉमन नेम है 27 species का, जो कि फैमिली एसीपेंसेरिडी में पाई जाती हैं। यानी फ़िश की 27 species जो हैं उनको स्टर्जन कॉमनली कह दिया जाता है, जो एसीपेंसेरिडी फैमिली के अंदर पाई जाती हैं। एंड स्टर्जन आर रिकॉग्नाइज्ड फॉर देयर इलोंगेटेड बॉडीज, फ्लैटेंड रोस्ट्रा एंड डिस्टिंक्टिव स्क्यूट्स एंड बार्बल्स एंड इलोंगेटेड अपर टेल लोब्स। बियर्ड फिशेस, द बियर्ड फिशेस कंसिस्ट ऑफ अ सिंगल एक्सटेंट जीनस पॉलीमिक्सिया। यानी इनके अंदर जस्ट एक ही सिंगल जीनस पाई जाती है। बियर्ड फिशेस इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके अंदर एक पेयर पाया जाता है बहुत लंबे हाइड बार्बल्स का, यानी काफ़ी लंबे एक बार्बल्स इनके पाए जाते हैं, जो अगली स्लाइड में मैं आपको दिखाऊँगा।
और दे आर डीप सी मेरीन रे फिन्ड फिशेस, दे आर फाउंड इन ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल वाटर्स ऑफ द एटलांटिक, इंडियन एंड वेस्टर्न पैसिफिक ओशन। दे आर बॉटम डवेलिंग फिश फाउंड डाउन टू अबाउट 800 मीटर डेप्थ, यानी ये देखें 2600 फीट की गहराई में ये जो है फिश पाई जाती है। मोस्ट आर रिलेटिवली स्मॉल फिश ऑल दो वन स्पीशीज इज़ ओवर 40 सेंटीमीटर इन लेंथ। अब इनकी लेंथ 40 सेंटीमीटर होती है और ये 2600 फुट की गहराई में पाई जाती हैं। इनका नाम बियर्ड फिश क्यों रखा गया है? क्योंकि इनके अंदर एक पेयर पाया जाता है लॉन्ग हाइड बार्बल्स का, दैट्स वाई दे आर नेम्ड एज बियर्ड फिशेज, जो कि बियर की तरह नज़र आ रहा था, जैसे कोई दाढ़ी होती है, बियर्ड होती है, तो वैसा ही ये नज़र आ रहे होते हैं फिश के। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ स्टाउट बियर्ड फिश, ये आपको बियर्ड फिश नज़र आ रही है जिसके लॉन्ग हायर्ड बार्बल्स जो हैं वो पाए जाते हैं। ये दो आपको लॉन्ग हायर्ड बार्बल्स इसके नज़र आ रहे हैं। Now if we see the etymology of barbels, etymology is the study of the origin of words and the way in which their meanings have changed throughout history. यानी जो etymology barbel की है वो क्या है कि it is derived from a middle Latin barbula word, यानी barbula word एक लतीनी ज़ुबान का लफ्ज़ हुआ करता था जिसका मतलब क्या है, little beard, यानी छोटी सी दाढ़ी। तो इसीलिए ये वर्ड फिर बारबल बाद में बारब्यूला से ओरिजिनेट हो गया। बारबल्स आर समटाइम्स इरोनियसली रेफर टू एज बार्ब्स, कभी कभार इन्हें बार्ब्स भी कहा जाता है, हालांकि बार्ब्स जो हैं वो कांटों को कहा जाता है, विच आर फाउंड इन बर्ड्स फीदर्स फॉर फ्लाइट। तो बर्ड्स के फीदर्स में भी बार्ब्स लाइक स्ट्रक्चर होती हैं जिनको बार्ब्स का नाम दिया, तो ये शाफ्ट के साथ उसके होती हैं, तो वो तो उसको फ्लाइट में हेल्प कर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बारब्यूला वर्ड है वहाँ से क्या निकला है वर्ड बारबल, ये आपने जहन में रखना है। In this slide we will discuss about the types of barbels. Barbels may be located in a variety of locations on the head of a fish. जैसा कि आपने last slides में देखा था कि एक hoid barbel भी कहलाता है, तो barbels की कई types हो सकती हैं, but majority जो हैं authors इसको 3 categories में classify करते हैं barbels को, maxillary barbels, nasal barbels and mandibular barbels. मैक्सिलरी बारबल्स रेफर्स टू बारबल्स ऑन आइदर साइड ऑफ द माउथ, अगर फिश के माउथ के दोनों साइडों की तरफ बारबल्स पाए जाएंगे तो दे आर टर्म्ड एज मैक्सिलरी बारबल्स। नेजल बारबल्स आर दोज बारबल्स विच एक्सटेंड फ्रॉम द नॉस्ट्रिल्स ऑफ अ फिश, यानी जो मछली के नथनों से निकलेंगे वो नेजल बारबल्स कहलाएंगे। एंड द मैंडिबुलर बारबल्स आर द टाइप ऑफ बारबल्स विच आर लोकेटेड ऑन द चिन ऑफ द फिश, यानी ऐसे बारबल्स जो फिश की चिन पे यानी निचले हिस्से में पाए जाएँ तो उनको आप मैंडिबुलर बारबल्स का नाम देते हैं। एंड बारबल्स हाउस द टेस्ट बर्ड्स ऑफ सच फिश एंड आर आल्सो यूज टू सर्च फॉर फूड इन मर्की वाटर, क्योंकि इसके ऊपर टेस्ट बर्ड्स होते हैं तो इसलिए गदला पानी जो होता है उसके अंदर भी फिश आसानी से क्या कर सकती है, अपने प्रे को लोकेट कर सकती है विद दी हेल्प ऑफ दीज बारबल्स। नाउ इन दिस स्लाइड यू आर वॉचिंग द इमेज ऑफ अ कोई कार्प। कोई कार्प हैव 2 pairs ऑफ बारबल्स, द सेकेंड पेयर बींग क्वाइट स्मॉल। देखिए अब इसमें 2 pairs बारबल्स के पाए जाते हैं, एक लार्जर पेयर है और एक स्मॉलर वन है। तो कोई कार्प जो है इसको मोर स्पेसिफिकली जिनली या निशी की गोई फिश भी कहा जाता है या ब्रोकेडेड कार्प भी कहा जाता है, और ये एमर कार्प की ही एक कलर्ड वैरायटी है जिसको डेकोरेटिव पर्पसेस के लिए लोग घरों में रखते हैं या वाटर गार्डन्स के अंदर इसको पाला जाता है। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस व्हाई डू कैट फिश हैव विस्कर्स अनलाइक कैट्स एंड डॉग्स हुज विस्कर्स आर मेड ऑफ हेयर। मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि बिल्ली और कुत्ते वगैरह के जो माउथ के पास कुछ लॉन्ग फीलर्स या लंबी लंबी स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं जो कि हेयर से मिलके बनी होती हैं, उनको क्या हम कहते हैं विस्कर्स, जबकि जो बारबल्स होते हैं ये हेयर से मिलके नहीं बने होते हैं बल्कि ये जो है वो स्किन से मिलके बने होते हैं। अनलाइक कैट्स एंड डॉग्स हुज विस्कर्स आर मेड ऑफ हेयर कैट फिश हैव स्पेशल विस्कर लाइक फीलर्स मेड ऑफ स्किन, दीज सेंसिटिव फीलर्स आर कॉल्ड बारबल्स। Each barbel is loaded with tiny taste buds and special olfactory sensors to help the fish smell.
यानी अगर हम कैट फिश के हवाले से देखें, खग्गा मछली के हवाले से देखें, तो इसके जो ये जो बारबल्स होते हैं उनके ऊपर बहुत सारे टेस्ट बर्ड्स भी होते हैं, और एंड दे आल्सो हेल्प द फिश टू स्मेल, यानी जो भी उसको कोई अपना शिकार लोकेट करना है तो उसको वो स्मेल कर सकती है। कैट फिश टेंड टू लिव इन डार्क मर्की वाटर्स वेयर देयर विजन इज़ नॉट वेरी यूजफुल, क्योंकि ये ऐसे पानी में रहती है जो गदला होता है, जो डार्क होता है, गंदा पानी होता है, तो वहाँ पे इसको सही इतना नज़र नहीं आ सकता। तो इसको बारबल्स हेल्प करते हैं इसकी फूड खुराक को लोकेट करने के लिए, सर्च आउट करने के लिए। बारबल्स हेल्प द फिश सर्च आउट फूड यूजिंग देयर सेंसेस ऑफ टच एंड टेस्ट। दो इट मे सीम ऑब्वियस हाउ द कैट फिश गॉट इट्स नेम, अब आपको पता चल गया होगा कि कैट फिश इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके भी माउथ के पास कुछ उसी तरह से जैसे कैट्स के विस्कर्स होते हैं माउथ के पास, इसके पास वैसे ही क्या हैं, बारबल्स हैं। लेकिन जस्ट ये एक रीज़न नहीं है, इसकी और रीज़न भी है। दीज बारबल विस्कर्स आर नॉट द ओनली रीज़न, वेन कॉट कैट फिश मेक अ नॉइस दैट साउंड अ बिट लाइक अ कैट परिंग। अब परिंग क्या होता है, लो कॉन्टीन्यूस वाइब्रेटरी साउंड एक्सप्रेसिंग कंटेंटमेंट, यानी कोई बहुत कम वाइब्रेशन का जो साउंड प्रोड्यूस किया जाता है कैट जो ख़ास तौर पे पैदा करती है, तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं परिंग। तो इसी तरह से कैट फिश भी परिंग करती है जब इसको पकड़ा जाता है, कैच किया जाता है। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ स्टाउट बियर्ड फिश, ये आपको बियर्ड फिश नज़र आ रही है जिसके लॉन्ग हायर्ड बारबल्स जो हैं वो पाए जाते हैं। ये दो आपको लॉन्ग हायर्ड बारबल्स इसके नज़र आ रहे हैं। दिस स्लाइड इज़ शोइंग द इमेज ऑफ ज़ेबरा फिश, अब आप इसमें जो है इसका ये मैक्सिलरी बारबल देख सकते हैं जो आपको नज़र आ रहा है इसकी साइड पे, काफ़ी लॉन्ग बारबल है। दीज आर द इमेज ऑफ ज़ेबरा फिश। इस स्लाइड में आप देख सकते हैं ड्रम्स एंड क्रोकर्स फिश, अब ड्रम्स और क्रोकर फिश जो हैं दे बिलोंग टू द फैमिली सियानिडी। अब ड्रम्स और क्रोकर फिश के अंदर जो है वो जैक नाइफ फिश भी आती है, जो आप नाम यहाँ पे देख सकते हैं। इन दोनों के अंदर क्या होता है, चिन बारबल्स पाए जाते हैं, यानी स्पॉटेड ड्रम के अंदर भी और जैक नाइफ फिश के अंदर भी, विच हेल्प देम टू डिटेक्ट फूड बाय इनेबलिंग देम टू टेस्ट केमिकल्स इन सी फ्लोर। तो ये सी फ्लोर में केमिकल्स को डिटेक्ट कर सकती हैं, और ये जो फिशेज़ हैं ब्राज़ील या कैरिबियन एरियाज़ में पाई जाती हैं, इनको आम जुबान में डोंकी फिश भी कहा जाता है, जैक नाइफ फिश को डोंकी फिश भी कहा जाता है, और लेंस शेप्ड रिबन फिश भी कहा जाता है। इन दिस स्लाइड यू कैन सी द इमेज ऑफ अ ड्रम फिश, जिसमें आपको उसके चिन के नीचे बेशुमार बारबल्स नज़र आ रहे हैं। एंड दिस स्लाइड इज शोइंग द येलो फिन क्रोकर, जिसमें उसके भी बारबल्स इस चिन के आप देख सकते हैं। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द गोट फिश बारबल्स। गोट फिश आर डिस्टिंगटिव बिकॉज दे हैव लॉन्ग वाइटिश चिन बारबल्स, यानी जो गोट फिश हैं इनकी वाजिया पहचान क्या है कि इनकी चिन के ऊपर जो है वाइट कलर के बारबल्स पाए जाते हैं, विच आर इक्विप्ड विद सेंसरी ऑर्गन्स, जिनके अंदर सेंसरी ऑर्गन्स लगे होते हैं। वेन फीड दे पुश देयर बारबल्स टू सी फ्लोर इन एन एफर्ट टू फाइंड अ वाइड वराइटी ऑफ इनवर्टिब्रेट्स। अब जब इन्होंने फीड करना होता है तो ये क्या करती हैं कि अपने बारबल्स को सी फ्लोर के साथ जो है वो लगा देती हैं, जिससे क्या होता है कि बहुत सारी इन्वर्टिब्रेट्स के ऊपर ये फीड कर सकती हैं। व्हेन स्विमिंग बट नॉट फीडिंग गॉड फिश कैन फोल्ड देयर चिन बारबल्स बैक अगेंस्ट द लोअर जॉ। अब जब ये गॉड फिश स्विम कर रही होगी लेकिन इसने फीडिंग नहीं करनी होती,
तब क्या करती है, ये अपने चिन बार्बल्स को फोल्ड कर सकती है अगेंस्ट देयर लोअर जॉज। जब इन्होंने फीडिंग करनी होती है तो ये अपने बार्बल्स को सी फ्लोर के साथ साथ जो है वो मूव करती चली जाती हैं, ताकि ये लोकेट कर सकें अपने बार्बल्स की मदद से अपने प्रे को या जो भी इनकी फूड है उसको वो ले सकें। लेकिन अगर इन्होंने फीडिंग नहीं करनी होगी तब क्या करेंगी ये, कि जो चिन बार्बल्स को अपने ये फोल्ड बैक कर सकती हैं अपने लोअर जा के साथ। दिस इज़ द लास्ट स्लाइड शोइंग द चिन बार्बल्स ऑफ गोट फिश। अब आप ये देख सकते हैं इसके बार्बल्स वाइटिश कलर के हैं, जिसको ये क्या करती, फ्लोर के साथ साथ जो है मूव करेगी, जिससे इसको हेल्प होगी अपना प्रे लोकेट करने में। तो इस तरह से अपने प्रे को गोट फिश लोकेट कर सकती हैं अपने बार्बल्स की मदद से।